एक जंगल में मोर और कौवा रहते थे। मोर अपनी खूबसूरती पर गर्व करता और अक्सर कौवे को उसकी साधारण काली रंगत के लिए चिढ़ाता। एक दिन तेज बारिश हुई और मोर भीगकर ठंड से कांपने लगा। उड़ने में असमर्थ, वह मदद के लिए पुकारने लगा। कौवा, जो बारिश से बचने के लिए पेड़ की शाखा पर बैठा था, मोर की हालत देखकर उसकी मदद के लिए उड़कर आया। उसने अपने पंखों से मोर को ढक दिया और उसकी जान बचाई। मोर को अपनी गलती का एहसास हुआ और उसने कौवे से माफ़ी मांगी। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि बाहरी सुंदरता से अधिक महत्व अच्छे दिल और चरित्र का होता है।